हेलो एवरीवन, आई एम केयर फैक्टर डॉक्टर बजन सी इज बाय पेशेंट। और इनको देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। अभी चेक कर रहे हैं। देखो ये भी प्रॉब्लम है, ये पेन आ रहा है इनको। इधर नहीं है ना, इधर छोड़ो बिल्कुल। देखो इधर पेन नहीं है, ये पेन आ रहा है। इधर नहीं है ना, नहीं इधर नहीं। ये पेन है ना। अभी देखते हैं इनको, लूज छोड़ेंगे। बिल्कुल ढीला छोड़ो मैडम, लूज लूज छोड़ो, लूज बिल्कुल ढीला छोड़ेंगे बहन जी, बिल्कुल लूज छोड़ेंगे। बिल्कुल ढीला छोड़ो, ढीला छोड़ो, ढीला। अब देखना, देखो कैसा महसूस हो रहा है। अब हो रहा था। नहीं हो रही। बिल्कुल ढीला छोड़ो। इससे अलग क्या प्रॉब्लम रहती है? बस ये हाथ पैर नहीं उठते बस, और नहीं कोई दिक्कत। ऐसा लगा गर्दन के नीचे। एक सांस लेंगे, छोड़ेंगे बाहर, रिलैक्स छोड़ो। बस बस बस। ये वाले को लगाओ। सांस लेंगे बहन जी, बिल्कुल ढीला छोड़ो, रिलैक्स, ढीला छोड़ो, सांस बाहर। बस बस एक बार छोड़ो। बैक में पेन रहता है? नहीं, तुम्हें ठीक है? पैर वैर तो ठीक है, पैरों में नहीं है, बस ये नहीं है, हाथों में जाता है, पैरों में नहीं है। बिल्कुल ढीला छोड़ो, टाइट मत करो। सही टाइम साइड से खड़े रहो, एक साइड से टाइट मत करो। खड़े जाओ, उधर से ऐसे करो बहन जी, यहाँ से पकड़ो, लॉक करो, हाँ बस। एक सांस लेंगे, पीछे करो, गिर जाओ, बिल्कुल रिलैक्स। धीरे छोड़ो, धीरे बिल्कुल छोड़ो सर। बस। थोड़ा चल के देखना, ऊपर की ऊपर ना करना। तो देखो रेंज बड़ी नहीं रेंज। इधर लेफ्ट राइट करो। अब फ्री फील कर रहे हो? हल्का लग रहा है ना एकदम? ऊपर नीचे करो। इधर की साइड ज्यादा पेन हो रहा है। अब घुमाओ गर्दन को, देखो राइट साइड, ठीक है ना? अब नहीं है। फ्री फील कर रहे हो? 20 मिनट बोलो।